हेलस्टॉर्म ही है ये। नीचे नीचे हाँ हेलस्टॉर्म है, नीचे ग्राउंड पे भी थोड़ा वाइट टेस्ट हो गया है। टेम्परेचर 32 है ना, इसलिए वो स्नो है भाई। और क्या, पानी का ये हो गया टेम्परेचर 32 डिग्रीज फ़ारेनहाइट which is roughly 0 degrees Celsius. Water coming down is freezing It's called flurries. and we have yet not reached our destination. अभी भी 20 मिनट का रास्ता बाकी है। We've traveled almost 350 miles from Dallas and we are still in Texas. Oh, ये तो सफ़ेद हो गया। Amarillo, yay! Finally we are in the town. We've just entered Amarillo, जो कि हमारी डेस्टिनेशन है बिफोर वी गो हाइकिंग टुमारो। कल हमारी ज़बरदस्त हाइकिंग होने वाली है। मैं तो वो वॉकिंग वाले शूज़ लेने वाला था जो जिसमें तो हवा जाती है अंदर, तो मेरे पैर जम चुके होते हैं अभी तक। मेरे को नहीं लग रहा है लगता है पूरा टाउन सफ़ेद हो जाएगा कल तक। ग्रेट कैनियन व्हाटएवर इट्स, लेसर ग्रेट कैनियन कल वाइट कैनियन बन जाएगा। हाँ, टेम्परेचर इज़ बिलो फ्रीजिंग। ऊपर बोर्ड पे भी लिखा हुआ है कि वेदर कंडीशंस प्लीज़ ड्राइव सेफ। करीब 500 किलोमीटर चलने के बाद अभी भी हम टेक्सास में हैं एंड दिस इज़ प्रॉब्ली द लास्ट टाउन टूवर्ड्स नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट। ये देखो पूरा जम गया। ऑन कर दे, वो वाला ऑन कर दे। अच्छा ये देख, देख रहा एग्जिट नंबर अच्छा, बोर्ड पे है। बट हाँ ये तो राइट को है ना। हाँ राइट को तो है। ओके, नहीं मुझे मैंने पहुंच लिया। यू नीड मेरा ठीक